स्टडी हिमाचल की एक और सीरीज में आपका बेहद स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा करेंगे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी पोस्ट कोड 817 के रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट थे उसे क्लियर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि जो टाइपिंग टेस्ट है 14 जुलाई 2021 का और 15 जुलाई 2021 का टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। शिफ्ट 1, शिफ्ट सेकंड, शिफ्ट थर्ड में ये जो टाइपिंग टेस्ट लिया जा रहा है 120% के साथ। ठीक है दोस्तों, मतलब कि डेली 360 एस्पिरेंट टाइपिंग करने के लिए हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग में पहुंच रहे हैं। दोस्तों, मैं क्या समझाना चाहता हूं आपको। देखिए, आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि हमारा जो टाइपिंग टेस्ट है, देखिए जो 14 और 15 तारीख के एस्पिरेंट थे उनमें से कई ऐसे हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हुआ है, जो वेल एंड गुड है। कईयों का नहीं हुआ है, तो इसमें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम बात करेंगे जो 16 से 18 सितंबर के बीच में टाइपिंग टेस्ट होना है, उनको क्या टारगेट रखना है। हमने 14 से 15 एस्पिरेंट को लिया, उनसे बात की, उन्होंने जो जो चीज़ें हमें बताई वही हम आपके साथ चर्चा करेंगे। देखिए, फर्स्टली हमें जब भी हम टाइपिंग टेस्ट के लिए वहाँ जाते हैं तो हमारे अंदर एक नर्वसनेस आ जाती है। आप जब भी एक लैब में 120 एस्पिरेंट को देखेंगे और जो आवाज़ आएगी टाइपिंग की टक टक टक, ठीक है, उससे आप नर्वस हो जाओगे। तो हमें नर्वस नहीं होना है। देखिए, नर्वस हम कब होते हैं? जब हमारा विज़न है वो क्लियर ही नहीं होता है। देखिए, आपने जरूर JOIT का एग्ज़ाम दिया होगा। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिनका विज़न या गोल या लक्ष्य क्लियर नहीं था JOIT का। देखिए, हो क्या रहा है, जब भी रिज़ल्ट आया तो आधों ने तब से टाइपिंग टेस्ट शुरू की। जिन्होंने जब एग्ज़ाम निकला था या 21 मार्च को एग्ज़ाम दिया था उसके बाद भी शुरू कर दी थी, तो हम ऐसा मान के चलते उनका विज़न क्लियर था कि हमने JOIT बनना है। देखिए, लक्ष्य बड़े हो या छोटे हों इसके कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका लक्ष्य वही बड़ा होता है जिस पे आपका इंटरेस्ट या जिस पे आपने गोल बनाया होता है। देखिए, अब सबसे बड़ी बात है नर्वस। वहाँ पे जाके नर्वस नहीं होना है। आपको कोई भी तरह की नेगेटिविटी वहाँ पे मिले, आवाज़ आए, तो आपको सिर्फ अपने टारगेट पर ही फोकस करना है। वो आप पर है, वो किस तरह से करते हैं। सेकंड बात आ रही थी कि एक दूसरी बात हम करेंगे, किस तरह से करेंगे वो भी आपको बताता हूँ। देखिए, दूसरी बात ये है कि स्टूडेंट कह रहे हैं, एस्पिरेंट कह रहे हैं हमसे 10 मिनट में लगभग 1300 स्टॉक्स ही हो रहे हैं। देखिए, तो 1300 स्टॉक्स तो नहीं करने हैं, 1500 स्टॉक्स आपको करने ही पड़ेंगे। वो बेशक टोटल वर्ड एक 150 बने, 170 बने, 200 बने या 300 बने, उससे कोई आपको लेना देना नहीं है। 1500 स्टॉक करने हैं, इसमें सिर्फ 5% स्टॉक्स की जो एरर है वो माफ़ किए जाएंगे, लगभग 15 वर्ड या 75 स्टॉक्स। देखिए, लगभग आपको क्या करना है, लगभग भी आपको 1600 स्टॉक्स तो टाइप करने ही पड़ेंगे। तो 5% गलतियाँ निकल भी गई तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपको इस तरह से सोच के चलना है कि आप 1500 स्टॉक्स कर पाएँ। देखिए, क्यों नहीं हो रहे हैं, क्योंकि हमें जो हमारी टाइपिंग है, हमें स्किल्स ही नहीं पता कि टाइपिंग किस तरह से करनी है। सबसे पहले जो कीबोर्ड पे अल्फ़ाबेट है वो आपको याद होने चाहिए कहाँ पे हैं। दो तरह से हम टाइपिंग कर सकते हैं। पहली टाइपिंग का तरीका है कि आप सिर्फ मॉनिटर को छोड़ दीजिए, सिर्फ कीबोर्ड और पेज पर ही फोकस कीजिए। सिर्फ आपने पेज देखना है और कीबोर्ड को बिना देखे करना है कि आपके जो उंगलियां हैं, फिंगर्स हैं, वो प्रॉपर वे में चलनी चाहिए। सेकंड वे है कि आप सेकंड वे आपको बताऊं तो आप क्या कर सकते हैं। कई बार होता है कि स्टूडेंट की जो फिंगर है बिना देख के टाइपिंग नहीं कर पाते हैं, पेज भी देखना पड़ता है और कीबोर्ड भी देखना पड़ता है। देखिए दोस्तों, तो आपको क्या करना है, 2-4 वर्ड इकट्ठे पढ़ लेने हैं और टाइपिंग करनी है कीबोर्ड के साइड देखकर। या कुछ अक्षर आपको पता है तो बिना टाइप
टाइपिंग के साइड देख के, बस सिर्फ पेज पे देख के ही करना है। मॉनिटर पर हमें तभी देखना है जब हमें महसूस हो जाता है, जब हम टाइपिंग करते हैं हमारे जो कीज़ है हमारे माइंड में बैठ चुकी हैं कीबोर्ड की, तो हमें पता लग जाता है कि हमने ये अक्षर गलत लिख दिया है, तो की मॉनिटर पर चेक कर सकते हैं कि हमने गलत लिखा है या नहीं। ये 2 तरीके हैं, ये आपको सही करने होंगे। देखिए फोकस बड़ा ज़रूरी है, तभी टाइपिंग क्लियर होगी। अब आगे बात करते हैं, मार्क्स की भी बात करेंगे। जिस तरह से 14 और 15 तारीख को जो भी टाइपिंग हुई है उसके हिसाब से हम कट ऑफ भी चेक करेंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या बताने जा रहा हूँ आपको। देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है। देखिए दोस्तों, इसमें जो टाइपिंग करनी है तो लगभग आपको कहाँ तक करनी है, ये 1500 स्ट्रोक्स लगभग यहाँ तक तो लिखना ही पड़ेगा एजेंसी तक। आप पूरा कर लेते हो तो सबसे बढ़िया है। जैसे आपका पूरा हो जाता है, फिर से क्लिक करके आपको यहाँ पे पहले पर आ जाना है। यहाँ से फिर से आप दोबारा लिख सकते हैं। क्या आपको स्पेस देना ज़रूरी है इसके बाद, देखिए ये आप पे डिपेंड करेगा। नहीं तो आप सबसे बढ़िया, जैसे ये लिखा है इसके बाद आपको स्पेस दे, मतलब कि एंटर की प्रेस करनी है, फिर यहाँ पे दूसरे पर जाना, फिर से एंटर की प्रेस करनी है और नीचे नीचे आते जाना है। ये भी इम्पोर्टेंट है। अब बात आती है कि देखिए यहाँ पे 97 स्टॉक्स दिए गए हैं। वर्ड नहीं है, स्टॉक्स का मतलब कि THE द, मतलब कि ये 3 स्टॉक है और स्पेस में मिला के 4 स्टॉक्स हो गए। इस तरह से टोटल 97 स्टॉक है, तो 1500 स्टॉक्स लिखने हैं। देखिए आपकी उंगलियां चलनी चाहिए। पैराग्राफ कोई इजी नहीं है इसमें, ठीक है। जो नए हैं अभी उनको प्रैक्टिस नहीं है तो उनके लिए टफ हो सकता है। देखिए कट ऑफ की भी बात हम कर सकते हैं इसी वीडियो में। जैसे 14 और 15 तारीख के स्टूडेंट का हमने जो पोल चलाया था उसके हिसाब से कट ऑफ में भी कमी आई है। देखिए क्या रह सकती है कट ऑफ, जो दोस्तों हमारी टीम के द्वारा एनालाइज किया गया जो भी इन 2 दिनों में, तो हम मान के चल रहे हैं जो कट ऑफ रहेगी इस बार। देखिए 14 और 15 तारीख की जो प्रेडिक्शन है उसी के हिसाब से हम बता रहे हैं आपको। मतलब 14 जुलाई और 15 जुलाई को जो टाइपिंग हुई है उसके हिसाब से बात करें, तो जर्नल की बात करें रिजर्व्ड की, तो 42 से 45 के बीच रहेगी फाइनल मेरिट मिनिमम, ठीक है। ये 42 मिनिमम है, 42 से ऊपर जितने भी रह सकते हैं, ठीक है। 42 और 45 के बीच में ये मिनिमम कट ऑफ रहेगी। EWS की बात करूं तो 40 से लेके 42। OBC की भी सेम एज यूजर रहेगी, 40 से लेके 41 तक। SC की बात करें तो 38 से लेके 39 के बीच में रहेगी। और ST की बात करें तो ये रहेगी आपकी 37 से लेके 38 के बीच में। एक्स सर्विसमैन की बात करें तो ये भी रहेगी आपकी 35 प्लस रहेगी। और वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की बात करें, ठीक है, जर्नल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की बात करें तो इसकी भी रहने वाली है 38 प्लस, 38 to 41 के बीच में ही रहेगी। इससे कम भी जा सकती है पर इतनी तो रहेगी। तो विज़न क्या है हमारा, बोलने का मतलब ये है प्रॉपर आपकी तैयारी होनी चाहिए। नहीं भी हुआ है क्लियर, नेगेटिव थॉट नहीं लेके आने हैं, आगे बढ़ने की कोशिश करनी है और चलते जाना है। यही आपको बताना था। थैंक यू एंड देखिए टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप सभी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे। गॉड ब्लेस यू ऑल। बाय बाय।